बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। टेक्निकल ख्वाजा यूट्यूब चैनल पर एक मरतबा फिर खुश आमदीद। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों आप मुझे स्नैक वीडियो ऐप के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं। स्नैक वीडियो ऐप पर मेरी आईडी जो है टेक्निकल_खाजा के नाम से, यहाँ पर मैं स्नैक वीडियो ऐप के हवाले से तमाम मालूमाती वीडियोस अपलोड करता रहता हूँ। तो दोस्तों बात कर लेते हैं आज की वीडियो की। दोस्तों काफ़ी दोस्तों का सवाल ये होता है कि अगर स्नैक वीडियो ऐप के ऊपर हमारा जो अकाउंट है वो अगर सस्पेंड हो गया तो हम उसको रीस्टोर कैसे करें। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले तो आपको ये जानना ज़रूरी है कि क्या वाकई आपका अकाउंट सस्पेंड हो गया है। ऐसी कौन सी निशानियां जिससे देखकर हमें पता लगे कि हमारा अकाउंट जो है सस्पेंड हो चुका है। कुछ केसेस में तो स्नैक वीडियो ऐप आपको डायरेक्टली बता देते हैं कि आपका अकाउंट सस्पेंड हो चुका है। उसके बाद दोस्तों बाज़ वक़्त ऐसा होता है कि आपके ये जो कॉइन्स हैं ये आपको डेली बेसिस पे अपडेट नहीं हो रहे होते, यानी कि आपके कॉइन्स जो हैं वो नहीं बढ़ रहे होते। तो इसका सादा मतलब ये होता है कि आपका अकाउंट जो है वो सस्पेंड हो चुका है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके कॉइन्स जो हैं वो तो बढ़ रहे होते हैं लेकिन वो डेली बेसिस पे कैश में कन्वर्ट नहीं हो रहे होते, ये जो कैश है इसमें कन्वर्ट नहीं हो रहा, तो इसका मतलब सादा यही है कि आपका अकाउंट जो है वो सस्पेंड हो चुका है किसी भी वायलेशन की वजह से। इसके अलावा दोस्तों काफ़ी दोस्तों के पास जो है ये उनका इन्विटेशन कोड जो है यहाँ पे वो नहीं आ रहा होता, तो इसका मतलब भी यही है कि आपका अकाउंट जो है वो सस्पेंड हो चुका है। इसके अलावा दोस्तों काफ़ी दोस्त जो है वो स्नैक वीडियो ऐप के ऊपर जब वीडियोज़ देखते हैं तो वीडियोज़ के ऊपर उन्हें जो कॉइन्स है वो सिर्फ एक कॉइन मिल रहा होता है, तो इसका मतलब भी यही है कि आपका अकाउंट जो है सस्पेंड हो चुका है। अब बात कर लेते हैं कि अगर आपका अकाउंट सस्पेंड हो चुका है तो आप स्नैक वीडियो ऐप पर अपना अकाउंट कैसे अनसस्पेंड करेंगे और कैसे आप स्नैक वीडियो ऐप से अर्निंग कर सकते हैं। तो दोस्तों बिल्कुल सिंपल और सादा मेथड ये है कि अगर आपका अकाउंट सस्पेंड हो चुका है तो वो अकाउंट तो आपका अनसस्पेंड नहीं हो सकता। ये बात आप अपनी जहन में बिठा लें कि आप अपने सस्पेंडेड अकाउंट को कोई ऐसा फार्मूला नहीं है कि आप अनसस्पेंड कर सकें। लेकिन बात कर लेते हैं कि आप उससे अर्निंग कैसे करेंगे आप स्नैक वीडियो ऐप। तो उसका सिंपल और सादा तरीका ये है कि दोस्तों आप अपना जो है मोबाइल फ़ोन और अपना अकाउंट चेंज कर लें, यानी कि जो अपने अकाउंट ओपन किया है जिस जीमेल के साथ किया है वो जीमेल आप चेंज कर दें। अगर आपने मोबाइल नंबर के साथ किया है तो वो मोबाइल नंबर आप चेंज कर लें और मोबाइल भी आप चेंज कर लें। उसके बाद आप स्नैक वीडियो ऐप से अर्निंग कर सकते हैं। उसके अलावा आप उस मोबाइल के ऊपर लगे रहेंगे, आपका अकाउंट जो है वो ना तो अनबैंड होगा और ना ही आप उससे अर्निंग कर सकेंगे। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो। मैं उम्मीद करता हूँ मेरी आज की वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। दोस्तों आप लोगों की तवज्जो का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।